नमस्ते दोस्तों। तो आप लोगों ने चाहा कि मैं एक गाड़ी का ट्यूटोरियल करूं, तो ड्राइविंग ट्यूटोरियल। तो इसीलिए मैं आज गाड़ी थोड़ा देखिए मैंने रास्ते में थोड़ा साइड में पार्क कर लिया है। तो पैडल्स का मुझे किसी जन ने बताया कि आप पैडल्स दिखाइए। तो अभी तो थोड़ा सुबह का टाइम है, थोड़ा दिख जाएगा, इसीलिए मैं दिखाने की कोशिश कर रही हूँ। देखिए, तो ये जो पैडल्स आप लोगों को दिख रहा है, ये है क्लच, ये है ब्रेक और ये है एक्सेलेटर। तो हम जब स्टार्ट करेंगे ना, गाड़ी को जब स्टार्ट करेंगे, तो मैं पैडल का पहले बता देती हूँ कि ये जो गियर है, ये देख लीजिए आप, गियर है, ये गियर और ये हैंड ब्रेक है। हैंड ब्रेक को आपको सबसे पहले आप जान लीजिए कि इसको कैसे लॉक करना है। इसको आपको ऐसे दबा के उठा के छोड़ देना है बस। अभी गाड़ी और आप जितना भी एक्सेलेटर लगाओ वो जाएगा नहीं, ठीक है। और इसको फिर हमको रिलीज करना पड़ेगा, पहले रिलीज करके उसके बाद ही हम गाड़ी को आगे ले जा सकते हैं। इस तरह से इसको प्रेस करना है, थोड़ा सा ऊपर की ओर उठाना है और फिर नीचे कर देना है, फिर ये रिलीज हो जाएगा। अब ये तो हो गया हैंड ब्रेक। अब ये है गियर। बहुत पुराना गाड़ी है इसलिए इसमें लिखा हुआ नहीं है, नहीं तो इसमें लिखा हुआ रहता है। तो कैसे गियर होता है? गियर देखिए अभी दोनों तरफ हिल रहा है ना, तो ये न्यूट्रल है। अब इसको हम, ये फर्स्ट गियर है, फिर न्यूट्रल, फिर एकदम साइड में करके नीचे ये सेकंड गियर है, और फिर न्यूट्रल, और न्यूट्रल करके फिर ऊपर थर्ड गियर, और फिर न्यूट्रल, फिर उसके नीचे ही फोर्थ गियर, फिर थोड़ा सा यूं करके ऊपर करोगे तो ये लग गया फिफ्थ गियर। अब इसको, ये न्यूट्रल है, अब रिवर्स में अगर जाना है तो ऐसे करके पीछे करना है, बस ये हो गया रिवर्स, ठीक है। तो यही है गियर। अब मैं जब गाड़ी स्टार्ट करूंगी, अब मैं जो लर्नर है मैं उनके बात कर रही हूँ, जिनको पता है वो उनका बात अलग है। जिनको ज़्यादा पता नहीं है उनको मैं क्या बता रही हूँ कि आपको पहले क्या करना है, ये हैंड ब्रेक को रिलीज करना है, ये उसके बाद आप क्या करोगे, क्लच को दबाना है, क्लच को दबाकर फर्स्ट गियर में देना है, ठीक है। और क्लच को दबाकर ही मुझे की लगाना है। की में ना पहले हाफ, वो मैं दिखाऊंगी आपको बाद में। तो पहले हाफ, फिर फुल मैंने दबा दिया इसको, तो फिर ये बैटरी सब ऑन हो गया। अब इसको क्या करना है, मुझे स्टार्ट करना है। स्टार्ट करने का टाइम जरूर क्लच फुल दबा होना चाहिए, और यहाँ पे आप न्यूट्रल कर लीजिए, ठीक है। देखिए न्यूट्रल किया हुआ है यहाँ पे, और यहाँ पे क्लच में मेरा पैर है, क्लच में पूरा दबा के फिर मुझको गाड़ी स्टार्ट करना है। हो गया गाड़ी स्टार्ट। अब देखिए मैं एक्सेलेटर में पैर नहीं दूंगी, बिल्कुल नहीं दूंगी। बस क्या करना है, मुझको गाड़ी को फर्स्ट गियर में लगाना है। गियर लगाते वक्त हमको क्लच छोड़ना नहीं है, नहीं तो गियर लगेगा नहीं। तो मैंने फर्स्ट गियर में लगा लिया गाड़ी और क्लच फुल दबा के रखे हैं। अब गाड़ी कैसे आगे जाएगा, इसमें दोनों में ही पैर नहीं रखना है, सिर्फ इसको धीरे धीरे छोड़ना है। जितना आप धीरे धीरे छोड़ते जाएंगे गाड़ी आगे जाती रहेगी। दिखा देना थोड़ा, देखिए मैं बहुत थोड़ा थोड़ा करके छोड़ रही हूँ, इसलिए गाड़ी थोड़ा थोड़ा करके आगे जा रहा है, दिख रहा है आपको। और क्लच का पैर भी आप देख लीजिए बिल्कुल। और भी मैं जितना जोर से छोड़ दूँ, जितना मैं छोड़ती जाऊंगी गाड़ी उतना आगे चलता जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद थोड़ी देर चलने के बाद मुझे फिर से यहाँ पे सेकंड गियर लगाना है, क्योंकि फर्स्ट गियर में ज़्यादातर गाड़ी आप चला नहीं पाओगे, इसलिए आपको क्या करना है, अभी मैंने न्यूट्रल कर दिया और सेकंड गियर दे दिया। अब मुझको धीरे धीरे एक्सेलेटर लगाना पड़ेगा, नहीं तो गाड़ी जाएगा नहीं। कैसे? क्लच को धीरे धीरे छोड़ना है और एक्सेलेटर को धीरे धीरे लगाना है। देखिए यूं, बहुत ही थोड़ा, ये मैं छोड़ रही हूँ बहुत ही थोड़ा थोड़ा करके, और इसे मैं लगा रही हूँ बहुत ही थोड़ा थोड़ा करके, ठीक है। बहुत ही थोड़ा थोड़ा, मतलब पहले आप जब लर्नर होंगे तो बहुत ही थोड़ा थोड़ा। देखिए
अगर आपको लगे कि नहीं थोड़ा ज़्यादा स्पीड हो जा रहा है तो क्लच को फिर से दबा दीजिए, तो गाड़ी रुक जाएगा। ठीक है, देखिए गाड़ी रुक जाएगा क्योंकि आप एक्सेलेटर को ज़्यादा नहीं दिए। तो इसीलिए क्या करना है आपको, धीरे धीरे यहाँ पे क्लच को छोड़ते जाना है और एक्सेलेटर को दबाते जाना है। देखिए गाड़ी कैसा चल रहा है, अभी गाड़ी कैसा चल रहा है, बिल्कुल धीरे धीरे चल रहा है ना। अब थोड़ा और भी एक्सेलेटर को दबाइए और क्लच को धीरे धीरे पूरा ही छोड़ दीजिए। देखिए गाड़ी कुछ नहीं करेगा, गाड़ी आराम से चला जाएगा। अभी एक्सेलेटर को दबाना भी ज़्यादा नहीं है, मतलब थोड़ा सा आप अपना बैलेंस में, जब पहली बार सीखोगे तो अपना बैलेंस में आपको इसको दबा के रखना है। थर्ड गियर में गाड़ी चलाने के लिए आपको थोड़ा सा गाड़ी में स्पीड होना ज़रूरी है। स्पीड थोड़ा सा नहीं होगा तो गाड़ी चलाना मुश्किल। तो ये सेकंड गियर, पहले मैं सेकंड गियर में गाड़ी स्टार्ट कर लूँगी। देखिए सेकंड गियर में देखिए गाड़ी सेकंड गियर में स्टार्ट हो गया। अब ये चल रहा है। अब थोड़े थोड़े मैं क्लच को छोड़ दे रही हूँ। देखिए पूरा छोड़ दिया, एक्सेलेटर दे रही हूँ तो गाड़ी धीरे धीरे चल रही है। अभी इसका स्पीड 20 तक है। अब इसका स्पीड मैं बढ़ाऊंगी 20 से थोड़ा ज़्यादा, तो देखिए बढ़ता चला जाएगा। अब ये बढ़ने का टाइम थोड़ा ज़्यादा जब होगा तब मुझे क्या करना है, गियर चेंज करना है। गियर कैसे चेंज करेंगे, ऐसे चलते जाएंगे, क्लच को फुल दबाइए और इसको ऊपर की ओर धकेल दीजिए और फिर से एक्सेलेटर को धीरे धीरे छोड़ के क्लच को धीरे धीरे छोड़ के एक्सेलेटर को देता चला जाइए। तो ये आराम से देखिए कितना सुंदर सा गाड़ी जा रहा है। देखें अब मुझे राइट टर्न लेना है तो मैं इंडिकेटर राइट वाला लगा दी हूँ और थोड़ा सा ब्रेक मैंने करके राइट टर्न में घुमा दूँ। देखिए गाड़ी आराम से घूम गया। अब थोड़ा हॉर्न दीजिएगा और हॉर्न देके गाड़ी पार कर लीजिए। कितना सुंदर है। और आपको गाड़ी चलाते हुए हमेशा सीट बेल्ट लगा के रखना चाहिए। सीट बेल्ट लगा के रखने का मतलब ये, और लाइसेंस जो है आपका, वो लाइसेंस भी आपको अपने पास रखना चाहिए। गाड़ी का जो कागज वगैरह होता है वो अपने पास रखना चाहिए। बस मैं और भी कुछ जानकारी देना चाहती हूँ। सबसे पहले ये सीट बेल्ट, ये आपको कैसे लगाना है। यहाँ पे ऊपर रहता है, देखिए यहाँ से लगा के नीचे ये वाला जो जगह है यहाँ पे ये घुस जाता है आराम से। दिख रहा है ना, अभी तो बेटी मेरी सामने नहीं है, ये यहाँ पे घुस जाता है। और यहाँ पे आपको रिलीज़ कैसे करना है, इसमें देखिए प्रेस लिखा हुआ है, इसमें अगर आप दबाओगे तो ये ओपन होने लगा है। तो इसमें और भी कुछ जो भी दिखाने लायक है मैं दिखा देती हूँ आपको। तो ये है एक्सेलेटर, ये है क्लच और ये है ब्रेक। तो एक पैर हमेशा क्लच में बिजी रहेगा, इसको आप यहाँ पे लाने की कोशिश मत कीजिएगा। इसी पैर से आपको ब्रेक और एक्सेलेटर को दबाना है। इसको आप जितना दबाएंगे ये उतना चलता जाएगा और इसको आप दबाएंगे तो ये रुक जाएगा। लेकिन रोकने का टाइम क्लच को फुल दबाना चाहिए। फुल दबा के अगर आप इसको रोकेंगे तो गाड़ी आराम से रुक जाएगा। देखिए मैंने शूज़ डाले हुए हैं ना, तो जो लर्नर है वो अगर चलाए गाड़ी तो उनको भी शूज़ पहनना चाहिए। शूज़ पहनने से ना आपको ठीक से ये पता चलता है कि ठीक से ये काम करने में, पैडल में काम करने में अच्छा लगता है। ठीक है, स्पीडोमीटर है, यहाँ पे आपका स्पीड दिखाएगा। देखिए ये पूरा मतलब दिखा रहा है और यहाँ पे आपका कितना फ्यूल है, मतलब तेल कितना है। ये पेट्रोल कार है तो इसमें पेट्रोल कितना है। और यहाँ पे जो दिखा रहा है ये देखिए, आप देख पा रहे हैं कि मेरा फ़ैन अभी भी चल रहा है और इसको एकदम नीचे तक आना पड़ेगा तभी ये फ़ैन ऑफ होगा, क्योंकि इंजन तब तक ठंडा हो जाएगा। तो इसका जो बीच वाला है उस तक जाने पर ही फ़ैन चलना चाहिए, स्टार्ट हो जाना चाहिए, नहीं तो गाड़ी के लिए प्रॉब्लम होगा। ये इसका एक काम है और कुछ नहीं है। तो ये चाबी मैं दिखा दे रही हूँ, इसको घुसाएंगे, 1 2, ये पूरा बैटरी अब ये पूरा ऑन हो गया गाड़ी, और इसके बाद स्टार्ट, बस और कुछ नहीं, और ये बंद हो गया। ठीक है, तो यहाँ पे मैं एक चीज़ दिखाती हूँ, वो है इसका ये लाइट है,
इसको एक बार ऑन कर दीजिएगा तो पार्किंग हो जाएगा, पार्किंग लाइट जल जाएगा। फुल कर दीजिएगा तो ये फुल जल जाएगा। और फिर हम पूरा बंद कर देते हैं। और इसमें और भी एक काम है, वो है इंडिकेटर का। ये आप ऊपर धकेलोगे तो साइड में, मतलब लेफ़्ट साइड दिखाएगा, और फिर बंद कर दीजिए और फिर नीचे कर दीजिएगा तो ये राइट साइड दिखाएगा। ठीक है। सो डियर फ्रेंड्स, आज का वीडियो इतना ही, और आई होप कि ये आपको पसंद आया हो। अगर पसंद आया है ये वीडियो तो ज़रूर लाइक कीजिए और सब्सक्राइब माय चैनल टू गेट माय नेक्स्ट वीडियो, क्योंकि मैं नेक्स्ट वीडियो बनाने वाली हूँ जो टॉपिक में वो है कि गाड़ी आप किस सिस्टम में चलाएंगे तो आपका फ्यूल थोड़ा बचेगा। तो आई होप कि आपको ये वीडियो भी अच्छा लगेगा। ओके फ्रेंड्स, देन bye bye, take care and safe drive. Lots of love. Bye.